educators team. My name is Mayank and I bring to you this 100 LRDI challenge for CAT 2020. You know how LRDI section has become the most worried about, most sought after, most scary section for almost all of us over the years. I think the main reason is the unpredictability of the questions that appear in this section. Nobody thinks that they can be really, really prepared. You know what I mean? So on the spot, everybody is on the same platform. सबको दिमाग लगाना है उस टाइम पर दिमाग चलना चाहिए तो उसकी प्रैक्टिस के लिए अभी से लेकर आज से लेकर 50 दिन तक we will get you two difficult sets and we'll give you the solution in terms of video like this one. So this is our first video. We are solving the first set. Now before I start, let me tell you how it works. So we give you the two sets, all the data, the questions in terms of a PDF file. You can see the question on our website, that's percentilers.in, or better, you could also join our WhatsApp group. This is a link. Obviously you cannot click it over here, so you can see the link in the details of this video on YouTube, and you can join the group. The group literally never sleeps. All the discussions of questions and all keeps happening all the 24 hours, and we also give you our questions over there. All right, so let's get to the business. You can also see the questions over here, lekin utna shayad comfortable nahi hoga aapko, because sometimes the data in the question is too long, it's too huge, and it becomes impractical for us to show that all in one frame, in one slide. To jaise ab ye question hai, iska naam maine the vending machines rakha hai. I really like this set. This set is a great blend of analytical plus critical reasoning. जब हम set को solve करते हैं तो उसमें पूरा analytical reasoning use होता है, लेकिन जब आप questions देखते हैं तब आपको realize होता है कि सिर्फ set solve कर लेना काफी नहीं था, अभी और दिमाग लगाना है, questions में भी दिमाग लगाना है. This is going to be our set one. You can see the question. So the question has been spread over three slides, starting from the next one, this one. So I will pause on each slide for 5 seconds. So you can pause the video, okay, read it, then go ahead, then pause again, note down the important data, then resume, and then the solution begins. Okay, so here is the first slide. Read it out, pause the video. Second part of the data table, all right, and the last part of the data, another table. All right, okay, so I hope you have spent quite some time on reading the question well. Ek aur skill jo test hoti hai is tarah ke questions mein, wo ye hai ki aapka retention kitna acha hai. Aap data ke jo chote chote points hain jo generally log bhul jaya karte hain, wo aap yaad rakh pate hain ya nahi. जैसे कि इस सेट में छोटी छोटी ऑब्जर्वेशंस की बात करें, अगर आप देखें तो लड़कियों के नाम अलग अलग इनिशियल से भी शुरू हो सकते थे, लेकिन ये जानबूझकर इन्होंने ए एन जे से सारे नाम शुरू किए हैं. अंजू, अंजलि, अंजना, अंजिका, अंजेश्वरी एंड अंजुमन. यू नो व्हाई दीज थिंग्स आर डन? साइकोलॉजिकली स्पीकिंग ये आपको अनकंफर्टेबल फील कराने के लिए किया जाता है. यू नो एक थॉट तो आपके दिमाग में आता है कि क्या यार, अगर ए बी सी डी ई एफ होता इनका क्या बिगड़ जाता, लेकिन यही तो वो नहीं चाहते. वो चाहते हैं कि आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर खींचे और आपको अनकंफर्टेबल फील कराएं, बिकॉज एनी सच फीलिंग कैन मेक यू गो रॉन्ग. ओके, इसी तरह से लड़कों के नाम अगर आपने देखे तो राजेश, राजू एंड राजीव, हर एक का नाम राज से शुरू है, आर ए जे से, तो यहां पर भी आप इनिशियल्स या शॉर्ट फॉर्म यूज नहीं कर पाएंगे. वैसे इतना बड़ा कोई वरी का रीजन नहीं है ये. आगे चलते हैं. तो सबसे मुश्किल बात जो इस क्वेश्चन में ये है, क्वेश्चन तो कंप्लीट हो गया, आई मीन द सेट, द डेटा इज कंप्लीट, नाउ वी आर ऑन आवर ओन, अब हमें खुद से शुरू करना है. सबसे बड़ा प्रॉब्लम हमारे दिमाग में आता है कि हम शुरू कहां से करें. ओके, तो मैं आपको एक आइडिया ये देता हूं कि जब इतने सारे नंबर्स हैं, हमें मालूम है कि टोटल आइस टी कितनी ली गई है, फ्रंट एंड बैक गेट मिलाकर आपको मालूम है कि 11 आइस टीज हैव बीन टेकन. ओके, 11 आइस टीज एंड 8 lemon teas and 8 cappuccinos and 7 cold coffees. अब लड़कों का तो हमें कुछ डेटा दिया नहीं है, सो लड़कियों का जो टेबल है उसमें देख लेते हैं एक बार. तो अगर आप आइस टी एड करें सिर्फ लड़कियों की, तो आपको पता चलता है कि सारी 11 की 11 आइस टी लड़कियों ने ही ली हुई है. ओके, हो सकता है कि ये कोइंसिडेंस ना हो, हो सकता है कि इसी के अंदर कोई लीड छुपी हुई हो. चलिए और भी देख लेते हैं. इसका सम 6 हुआ, इसका सम 4 हुआ और इसका सम भी 6 हुआ. ओके, तो बाकी सब तो ठीक है,
लेमन टी टोटल 8 थी और 6 निकाली गई लड़कियों के द्वारा. कैपेचिनोज वर 8 इन नंबर एंड द गर्ल्स हैव ओनली टेकन आउट 4. कोल्ड कॉफीज वर 7 इन नंबर एंड द गर्ल्स हैव टेकन 6. दैट मींस द अदर विच द गर्ल्स हैव नॉट टेकन मस्ट हैव बीन टेकन बाय बॉयज. बट दिस थिंग आइस टी तो सारा का सारा फीमेल्स ने ही कंज्यूम किया है. ओके, अनदर पीस ऑफ ऑब्जर्वेशन दैट आई सी दैट 2 2 2 2 2 only one girl is there who gets one iced tea. Okay, if you closely observe the numbers, front gate 8, so must have been 4 girls and the remaining 2 girls must have been at the back gate. But the number at the back gate tells you something big, something very interesting, and that is going to be our start of the solution. So back gate pe aap dekh rahe hain ki ek odd number of iced tea nikale gaye hain. Odd number banane ke liye aapko 2 mein ya 4 mein ya 6 mein वन जोड़ना पड़ता है. आई थिंक विच मेक्स इट क्लियर दैट दिस गर्ल अंजिका का पक्का हो गया है कि ये बैक गेट पर गई थी. सो आई एम गोइंग टू राइट अंजिका ओवर हेयर एंड आई एम गोइंग टू राइट ऑल हर नंबर्स 1 2 1 2. ओके, आई एम ऑल्सो गोइंग टू मेक अ स्मॉल टेबल ऑन माई ओन ऑन ओवर हेयर अबाउट द बैलेंस. बैलेंस क्या चीज है मैं आपको बताता हूं. तो जिन जिन लड़कियों को हम प्लेस कर पाएंगे उनके नंबर हम माइनस कर देंगे. जैसे आपको मालूम है दैट आउट ऑफ 11 887 1212 हैज बीन सब्ट्रैक्टेड. ओके, या बैक गेट की अगर बात करें सो बैक गेट में जो नंबर्स थे वो 3653 थे. अब उसमें से अंजिका का 1212 सब्ट्रैक्ट हो गया. ये बैलेंस हमें बहुत काम आएगा. All right. So, अब ये बचे हुए नंबर्स हैं. दिस इज द न्यू बैलेंस. ओके, अब आपको बैलेंस देखकर पता चलता है कि 2 4 4 तो सब ठीक है लेकिन ये नंबर वाकई छोटा है. यू नो द स्मॉल नंबर्स आर गोइंग टू हेल्प अस बिग टाइम इन दिस क्वेश्चन. तो अब जो भी एक ही लड़की की और जगह बची हुई है बैक गेट में बिकॉज वी हैड डिसाइडेड लुकिंग एट द आइस टी नंबर्स की 8 आइस टी फ्रंट गेट से निकली है. तो 4 लड़कियां 2 आइस टी ईच वाली फ्रंट गेट पे गई होंगी और 2 लड़कियां बैक गेट पर गई होंगी. ठीक है, आई ऑल्सो वॉन्ट टू सजेस्ट यू वन थिंग. इस पूरे सॉल्यूशन में जहां कहीं भी आपको कोई भी चीज 100% क्लियर नहीं है वीडियो को वहीं पर पॉज करिए, फिर से रिवाइंड करके जाइए और उस पॉइंट तक पहुंचिए और देखिए कि आपको 100% क्लियर हो रहा है कि नहीं. बिकॉज इस सेट में टफ बात यही है कि आप किसी भी पॉइंट को अगर लाइटली लेते हैं या सोचते हैं कि चलो नहीं समझ में आया तो क्या हो गया, तो वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करेगा आगे जाकर. ओके, सो बैलेंस जो बचा वो बचा 2441 एट द बैक गेट. अब जो दूसरी लड़की यहां पर आई है वो ऐसी है जिसने या तो कोल्ड कॉफी एक भी ना ली हो या एक ली हो. अब ऐसी आपको दिख रहा है कि ऐसी 4 लड़कियां हैं जिन्होंने या तो कोल्ड कॉफी लिया ही नहीं है या एक कोल्ड कॉफी लिया है. लेकिन इफ यू सी अंजू हैज टेकन 2 कोल्ड कॉफी. अब ऐसा तो नहीं है कि वो बैक गेट पर जाकर एक कोल्ड कॉफी ले लेगी और फ्रंट गेट पे जाकर एक कोल्ड कॉफी ले लेगी. बिकॉज इफ यू हैव रेड द क्वेश्चन केयरफुली एंड इफ यू रिमेंबर एवरीबॉडी गोज टू ओनली 1 वेंडिंग मशीन. हर कोई सिर्फ एक वेंडिंग मशीन पर जाकर और वहीं से अपनी सारी ड्रिंक्स लेकर आता है आती है. इस बात से क्लियर होता है कि अंजू का बैक गेट पे कोई चांस नहीं है. सो आई एम राइटिंग एफ फॉर अंजू एंड अंजू इज कंफर्म्ड टू हैव गॉन इन द फ्रंट गेट. तो अंजू के नंबर्स मैं यहां पे लिख देता हूं 2 1 0 2. ओके, ऑल राइट. और बैलेंस वाली अपनी जो टेबल हमने बनाई है वहां पर एक बार फ्रंट गेट के भी नंबर्स देख लें. फ्रंट गेट के नंबर्स थे 8 2 3 4. इसमें से अंजू के नंबर्स मैं माइनस कर रहा हूं 2 -1 0 and 2. लेट अस सी द बैलेंस 6 1 3 2. All right, we have got another small number 1, which is in the lemon tea department. So front gate only 1 lemon tea is left, which tells us that this girl who is going to take out 2 lemon tea is not possible at the front gate. Anjeshwari jo hai wo 2 lemon tea lene wali hai. Ab front gate par bachi hi sirf ek lemon tea hai, so there is no point, there is no chance for Anjeshwari to go on the front gate. So, second लड़की जो बैक गेट पर जा सकती थी हमें उसका भी नाम पता चल गया एंड शी इज अंजेश्वरी. ओके, आई एम राइटिंग हर नंबर्स 2 2 2 1
जीरो. सो सबके नाम मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, अंजलि, अंजना एंड अंजुमन. और सबके नंबर्स भी जल्दी से कॉपी कर देता हूँ. 2001, 2121 एंड फॉर अंजुमन इट्स 2000. फाइनल बैलेंस यहीं पर लिख देते हैं दैट आइस टी तो जीरो बचना था, लेमन टी भी जीरो बचा है, कैपेचिनो एक बचा है फ्रंट गेट पर, एंड वाओ कोल्ड कॉफी भी जीरो बचे. दिस इज इंटरेस्टिंग. अब जब ड्रिंक ही सिर्फ एक बची है फ्रंट गेट पर, ये जरूर किसी एक लड़के ने और सिर्फ एक लड़के ने ली हो. हमारे पास तीन लड़के थे, राजीव, राजू एंड राजेश में भी. तो वो तीनों में से, क्योंकि हर कोई जाएगा तो कम से कम एक ड्रिंक तो विड्रॉ करेगा ही, तो एक ड्रिंक ही बची हुई है. यानी कि सिर्फ एक लड़के का चांस है कि वो गया होगा फ्रंट गेट पर और कैपेचिनो लिया होगा. अब वो कौन है उसके बारे में हमें कोई आइडिया नहीं है. एक बार इसका भी बैलेंस देख लेते हैं. सो आइस टी जीरो बचे हैं, लेमन टी दो बचे हैं, कैपेचिनो तीन बचे हैं और कोल्ड कॉफी एक बचे हैं. तो एक बंदा जो गेट पर जाएगा वो कैपेचिनो लेगा और बाकी दो बंदों की जिम्मेदारी है कि ये 2, 3 और 1 ड्रिंक्स को खत्म करें. नाउ इज द टाइम टू गेट टू द क्वेश्चंस. देयर आर 5 क्वेश्चंस एंड द क्वेश्चंस आर आल्सो हैवी. क्वेश्चंस आर क्रिटिकल रीजनिंग बेस्ड, लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चंस हैं. ऐसे हलवा क्वेश्चंस नहीं है कि बताओ इसने कितना ये लिया, कौन किस गेट पर गया वगैरह वगैरह. क्वेश्चंस अभी आपको मैं दिखाता हूं. वैसे जिन लोगों ने पहले देख रखे हैं उन्हें आइडिया है. सो अगेन बिफोर गेटिंग टू द क्वेश्चन, आई अगेन सजेस्ट यू हम्बली कि अगर आपको कोई भी चीज में आयोटा ऑफ डाउट भी है तो प्लीज वीडियो को यहीं पॉज करिए, रिवाइंड जाइए और फिर से सारी चीजें समझ के यहां तक आइए. द सेट इज डिफिकल्ट, सो एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम. सो द फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाट कैन बी सेड रिगार्डिंग द फॉलोइंग टू स्टेटमेंट्स. अब देखिए हर क्वेश्चन ऐसा ही है, दो स्टेटमेंट्स लिखे और उसके बाद आपको ये 5 ऑप्शंस में से कोई एक ऑप्शन चूज करना है. ओके, द फर्स्ट स्टेटमेंट सेज दैट राजेश हैड जस्ट अ सिंगल कप ऑफ कैपेचिनो. सेकंड सेज राजीव टुक अ कप ऑफ कोल्ड कॉफी. अब सबसे पहले लेट अस अंडरस्टैंड दिस. हमने अभी पीछे देखा था कि सिर्फ एक कैपेचिनो बची हुई है फ्रंट गेट पे, और फिर यहाँ पे बोलते हैं फर्स्ट स्टेटमेंट में कि राजेश हैड जस्ट अ सिंगल कप ऑफ कैपेचिनो. कई सारे लोग इन दो चीजों को तुरंत जोड़ देते हैं और सोचते हैं कि इसका मतलब राजेश इज द ओनली वन हु कुड गो टू द फ्रंट गेट. लेकिन ऐसा कोई जरूरी नहीं है. हो सकता है कि राजेश ने बैक गेट पर जाकर भी सिर्फ एक कैपेचिनो लिया हो, हु नोज. और जो तीसरा बंदा है राजू, उसने फ्रंट गेट पर जाकर एक कैपेचिनो लिया और बाकी तीसरे बंदे ने सब कुछ ले लिया हो बैक गेट पर जाकर. ओके, सो स्टेटमेंट 1 इज समथिंग विच मे हैपन. ओके, विच मे हैपन, नाइदर इज इट समथिंग दैट मस्ट हैपन नॉर इज इट समथिंग दैट कैन नॉट हैपन. इट इज समथिंग दैट मे बी हैपनिंग. ओके, देन द सेकंड स्टेटमेंट सेज राजीव टुक अ कप ऑफ कोल्ड कॉफी. ओके, कई सारे लोग इस स्टेटमेंट को भी पढ़ के गलत समझते हैं. उनको लगता है कि राजीव टुक जस्ट अ कप ऑफ कोल्ड कॉफी. यहां पर जस्ट वर्ड यूज नहीं हुआ है. दैट मीन्स राजीव टुक अ कप ऑफ कोल्ड कॉफी एंड मे बी अदर थिंग्स और मे बी नथिंग एल्स. तो दोनों ही चीजें पॉसिबल है. ओके, तो दोनों स्टेटमेंट्स ऐसा मुझे देखने से लगता है कि सही हो भी सकते हैं, गलत भी हो सकते हैं, एक दूसरे के साथ कोई कनेक्शन नहीं है. ओके, सो एक ही ऑप्शन है जो कुड बी की बात कर रहा है और वो है अपना ऑप्शन डी. आई थिंक ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, डी ऑप्शन आंसर हो गया. क्योंकि बाकी हर ऑप्शन में आप देखें डेफिनेटली वर्ड लिखा है जिसके बारे में आप कुछ नहीं कह सकते. आप डेफिनेटली के बारे में आपके पास कोई भी यहां पर स्ट्रॉन्ग बेसिस नहीं है, क्योंकि लड़कियों की बात इस स्टेटमेंट्स में हुई नहीं है. वी आर डन विद द फर्स्ट क्वेश्चन, मूविंग ऑन टू द सेकेंड. अगेन टू स्टेटमेंट्स. फर्स्ट स्टेटमेंट सेज अंजिका हैड हर आइस टी फ्रॉम द मशीन एट द बैक गेट एंड अंजना हैड हर कैपेचिनो फ्रॉम द मशीन एट द फ्रंट गेट. दिस इज अ प्रीटी इजी क्वेश्चन. हमने तो लड़कियों के बारे में सब कुछ पता लगा लिया है, अंजिका कौन से गेट पर गई, अंजना कौन से गेट पर गई. सो इन्होंने बोला है अंजिका बैक गेट, अंजना फ्रंट गेट. फाइन, लेट अस चेक. सो अंजिका बैक गेट, अंजना फ्रंट गेट, दोनों बातें बिल्कुल सही है. दोनों बातें बिल्कुल सही है. सो आई थिंक बोथ द स्टेटमेंट्स आर एब्सोल्युटली ट्रू. सो ई ऑप्शन बिकम्स द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. इसमें तो कोई शक की गुंजाइश ही नहीं थी. ओके, थर्ड क्वेश्चन. नाउ वन स्टेटमेंट अबाउट द बॉय राजीव एंड द सेकेंड स्टेटमेंट इज अबाउट द गर्ल अंजुमन. ओके, चलिए तो
पहले अंजुमन वाली बात चेक कर लेते हैं। इन्होंने कहा है अंजुमन ने दो आईएसटी अपनी बैक गेट से जाकर ली है, एक बार चेक कर लेते हैं। अंजुमन ने बैक गेट, ये तो गलत है, अंजुमन ने बैक गेट, अंजुमन तो फ्रंट गेट पर गई थी, सॉरी दिस इज द क्वेश्चन, या सो अंजुमन इज द वन हु वेंट टू द फ्रंट गेट। ओके, तो स्टेटमेंट टू इज डेफिनेटली फॉल्स। तो एक तो अपना ऑप्शन ई का कोई चांस नहीं है, ओके, और बी का कोई चांस नहीं है, और ए का कोई चांस नहीं है। सिर्फ स्टेटमेंट टू पढ़ के हमने ये तीन ऑप्शंस तो उड़ा दिए। ओके, नाउ देयर इज ऑप्शन सी एंड डी। सो सी सेज स्टेटमेंट वन कुड बी फॉल्स बट स्टेटमेंट टू इज फॉल्स। स्टेटमेंट टू इज फॉल्स ये तो हम जानते हैं, स्टेटमेंट वन कुड बी फॉल्स है, डेफिनेटली फॉल्स है, एक बार पढ़ लेते हैं। तो ये बोल रहे हैं कि राजीव टुक अ कप ऑफ लेमन टी फ्रॉम द फ्रंट गेट, ये बात भी डेफिनेटली फॉल्स होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपको याद हो फ्रंट गेट पर तो लेमन टी बची ही नहीं है, फ्रंट गेट पर सिर्फ कैपेचिनो बचा हुआ था। रिमेंबर, सी दिस, फ्रंट गेट पे सिर्फ कैपेचिनो बचा हुआ है, तो कुड बी का कोई गुंजाइश ही नहीं है, डेफिनेटली आंसर इसका बोथ मस्ट बी फॉल्स होगा। सो डी ऑप्शन बिकम्स द आंसर टू दिस क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन, ये थोड़ा ट्रिकी हो सकता है क्योंकि अगेन दोनों स्टेटमेंट्स में सिर्फ लड़कों की बात की है और इस बार तीनों लड़कों की बात की गई है, ओके, और गेट की बात नहीं की गई है। सो स्टेटमेंट वन में बोला है कि राजेश एंड रवि टुक अ कप ऑफ लेमन टी ईच, ऑलराइट, देयर वर एनफ लेमन टीज लेफ्ट सो इट्स क्वाइट पॉसिबल। स्टेटमेंट टू सेज राजू हैड जस्ट अ सिंगल कप ऑफ कैपेची, ऑलराइट, सो स्टेटमेंट वन इंप्लाइज दैट बोथ went to the back gate. Same reason, because lemon tea to available hi sirf back gate mein tha. Do you remember? Lemon tea was available in the previous question also, we made this point. Lemon tea was available only at the back gate. So first statement indirectly implies that Rajesh and Rajiv both went to the back gate. Which implies that, ab ye dono agar back gate pe gaye hain to kisi ladke ko to front gate par jana tha. So which implies that Raju must have gone to the front gate. So C option सबसे पहले देखिए क्या बोलता है, statement one is true, then statement two is false. ये तो definitely गलत है क्योंकि अगर statement one true है तो statement two को तो true होना ही होना पड़ेगा. Okay, now option says if statement two is false, अगर statement two false है, so अगर statement two false है, this implies that Raju did not have just a single cup of cappuccino. तो इसका मतलब उसने कुछ और भी लिया है, या कैपेचिनो ना लेकर तो कुछ भी और लेगा तो बैक गेट पर जाना पड़ेगा। तो अगर राजू बैक गेट पर है और राजेश और राजीव भी बैक गेट पर है तो फिर फ्रंट गेट पर कौन है? तो इसका मतलब डी ऑप्शन ही हमारा गलत हो जाता है, क्योंकि अगर स्टेटमेंट टू फॉल्स है तो स्टेटमेंट वन को भी फॉल्स होना पड़ेगा, एंड विच आई थिंक गेट्स अस द राइट आंसर विच इज बी ऑप्शन, दैट इफ स्टेटमेंट टू इज फॉल्स देन स्टेटमेंट वन हैज टू बी फॉल्स, बिकॉज if Raju went to the back gate then other two can't go to the back gate, and statement one implies that the other two went to the back gate. Okay, so I think we are clear over here, the answer is B option. Aap A option ko bhi check karke dekh sakte hain ki wo kyun false hoga, kyunki wo kyun sahi nahi hoga, because agar statement one false hai to agar dono ne ek ek lemon tea nahi liya hai to bhi to wo back gate par ja sakte hain, hai na, to is wajah se ye baat kahin se bhi नहीं साबित होती है कि बैक गेट और फ्रंट गेट का क्या चक्कर है। बी ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर, एंड वी मूव ऑन टू द लास्ट क्वेश्चन। ओके, दिस इज आई थिंक गोइंग टू बी इजी, क्योंकि इसमें लड़कियों का भी नाम लिखा हुआ है। सो स्टेटमेंट वन सेज अंजलि एंड राजीव हैड देयर ड्रिंक्स फ्रॉम डिफरेंट मशीन्स, ओके, एंड अंजेश्वरी एंड राजू हैड देयर ड्रिंक्स फ्रॉम द सेम मशीन। एक बार जरा हम बैक गेट वाली लड़कियों को फिर से याद कर लेते हैं। ओके, तो बैक गेट वाली लड़कियां थी अंजिका एंड अंजेश्वरी, फाइन, एंड फ्रंट गेट वॉज द गेट जिसमें सिर्फ एक कैपेचिनो बची, ठीक है, याद रखेंगे ये बात। बैक गेट अंजिका एंड अंजेश्वरी, गेटिंग ऑन टू द क्वेश्चन, बैक गेट अंजिका एंड अंजेश्वरी, सो अंजेश्वरी इज इन द बैक गेट एंड अंजलि इज इन द फ्रंट गेट। ओके, सो स्टेटमेंट वन सेज दैट अंजलि एंड राजीव हैड देयर ड्रिंक्स फ्रॉम डिफरेंट मशीन्स, दैट मीन्स इफ अंजलि इज इन द फ्रंट गेट विच शी वेंट टू,
दैट मीन्स राजीव वेंट टू द बैक गेट एंड यहाँ पे बोल रहे हैं सेकंड स्टेटमेंट में कि दोनों ने एक ही मशीन से निकाला था. इसका मतलब अंजेश्वरी एंड राजू बोथ वेंट टू द बैक गेट. तो यहाँ से नाउ बी ऑप्शन जो है इसको पहले देखते हैं क्योंकि इस क्वेश्चन में मेरा ऐसा एक्सपीरियंस है कि बहुत सारे लोग ऑप्शन बी में फंस जाते हैं आके. लोगों को लगता है कि बी ऑप्शन सही है क्योंकि ये दोनों बातें सही हो सकती हैं क्योंकि फ्रंट पे एक लड़के को जाना था और वो तीसरा लड़का राजीव राजेश राइट. सो हो सकता है कि तीसरा लड़का राजेश जो है वो फ्रंट गेट पर चला गया हो और ये दोनों स्टेटमेंट सच हो गए हो सकते हैं. दैट इज द पॉइंट. दोनों स्टेटमेंट सच हो सकते हैं. 100% ये बात सच है कि नहीं ये हम नहीं जानते. सो बोथ स्टेटमेंट्स आर डेफिनेटली ट्रू वी डू नॉट नो क्योंकि ऐसा कुछ भी पक्का पता नहीं चला है. Both statements are false, ये भी हमें पक्का पता नहीं चला है. If one of the statements is false, then the other statement is true or what? ऐसा देख लेते हैं. तो अगर statement one को हम true मानते हैं, we are checking D option now. If one of the statements is true, अगर हम statement one को true मानते हैं, that Rajiv went to the back gate, then Raju also could go to the back gate. The second other statement may be true, may be false. कोई खास कनेक्शन नहीं है दोनों में आपस में. अच्छा इसी तरह से अगर हम सेकंड स्टेटमेंट को सच मानते हैं दैट राजू वेंट टू द बैक गेट तो भी फर्स्ट स्टेटमेंट सही हो सकता है नहीं भी हो सकता है. सो हम पक्का अभी भी नहीं कह पा रहे हैं कि अगर एक स्टेटमेंट सही है तो दूसरा 100% गलत ही क्यों होगा. कोई जरूरी नहीं है दोनों भी सही हो सकते हैं एक भी सही हो सकता है. अच्छा चलिए अब उल्टा करके देखते हैं. पहला स्टेटमेंट को हम फॉल्स ले लेते हैं. फॉल्स लेने का मतलब है दैट Rajiv went to the front gate and which implies that Raju has to go to the back gate. आप समझ रहे हैं difference? पिछली बार जो possibility थी और इस बार certainty हो रही है. अगर Rajiv front gate पर गया है तो Raju को back gate पर जाना ही पड़ेगा क्योंकि front gate पे सिर्फ एक लड़का जा सकता था. इसी तरह से अगर हम second statement को false लेते हैं that would have meant that Raju went to the front gate which would have implied that Rajiv must now go to the back gate. So if one of the statements is false then the other statement must be true. So A option becomes the answer. काफी mind-boggling question था ये set था और ऐसा बिल्कुल possible है कि आपको कुछ कुछ समझ में आया हो 100% अभी भी समझ में ना आया हो. ऐसा इस question के साथ होता है. लेकिन I'm sure that after watching this video आपको कुछ तो idea लगा कई जगहों पर कैसे सोचना है कैसे start लिया था. I think अब आप इस set को एक बार दोबारा करेंगे तो आपको बेहतर अंडरस्टैंडिंग होगी एंड आई एम श्योर दैट अ कपल ऑफ न्यू स्किल्स विल बी डेवलप्ड. दैट वुड बी ऑल अबाउट द क्वेश्चन. थैंक यू सो वेरी मच फॉर वॉचिंग एंड कीप चेकिंग द स्पेस फॉर मोर वीडियोज टू कम. देयर आर वीडियोज ऑन क्वांट ऑल्सो एंड पर्सनल ग्रूमिंग ऑल्सो. ऑलराइट अगेन बिफोर साइनिंग ऑफ आई वुड लाइक टू टेल यू कि आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक हमारे डिटेल में दिया हुआ है वीडियो के नीचे. अगर आप देखेंगे तो देयर इज अ लॉट ऑफ असिस्टेंस कंप्लीटली फ्री ऑफ चार्ज. देयर इज एब्सोल्युटली नो हिडन कॉस्ट. तो बिल्कुल भी आप बेफिक्र रहिए उस बात से. ऑलराइट सो स्टे सेफ कीप लर्निंग कीप वॉचिंग आवर वीडियो एंड अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज सब्सक्राइब करिए एंड रिमेंबर प्रिपेयर परसेवेयर परफॉर्म. साइनिंग ऑफ टेक केयर.